नमस्कार दोस्तों, मेरे इस चैनल पर आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप देखेंगे गुजराती छकड़ा रिक्शा का डेंटिंग पेंटिंग का काम। छकड़ो रिक्शा का डेंटिंग पेंटिंग का काम। छकड़ो रिक्शा की नई बॉडी बनवाने के लिए और कलर पेंटिंग का काम करवाने के लिए खास जानकारियाँ देने वाला हूँ मैं। छकड़ो रिक्शा की नई बॉडी बनवाने में कितना खर्चा लगता है और छकड़ा रिक्शा को कलर पेंटिंग का काम करवाने में कितना खर्चा लगता है, पूरी जानकारियाँ देने वाला हूँ मैं। छकड़ो रिक्शा की नई बॉडी बनवाने के लिए 25 से 30 हज़ार की कीमत में न्यू बॉडी बनवाने में खर्चा लगता है। 25 से 30 हज़ार रुपये में न्यू बॉडी बनती है और कलर पेंटिंग काम करवाने में 5,000 रुपये का खर्चा लगता है। बढ़िया कलरफुल काम, सुंदर और आकर्षक कलर पेंटिंग डिजाइन का काम। छकड़ो रिक्शा की नई बॉडी बनवाने के लिए और कलर पेंटिंग काम के लिए ज़रूर संपर्क करें। जय हिंद, जय भारत।